वैसे गाइस ये कहीं पर भी बैठे हमें तो कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए, और ये तो अच्छा है कि आपके घर में पक्षी आते हैं, कबूतर या कोई भी ऐसे कोई आता है, क्योंकि बहुत अच्छा लगता है जब ये आते हैं। लेकिन हमें एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि अगर आप कुछ नहीं कर सकते तो गाइस इन लोगों के लिए ना थोड़ा सा पानी और दाना वाना ज़रूर छत पे डाल के रखें। गाइस क्या होता है ना, ये बेचारे परेशान रहते हैं, अब घर बन गए, जंगल है नहीं यहाँ पर कोई ऐसा, तो ये ढूंढते रहते हैं खाना वाना। हमें ज़रूर यार ये एक्टिविटी ज़रूर करनी चाहिए, सब लोगों को करनी चाहिए। तो मेरी तो रिक्वेस्ट यही है सब लोगों से। मैं तो करते ही हूँ, अंशु करती है, मैं करता हूँ, मम्मी भी करते हैं, लेकिन आप लोग गाइस सब लोग करें।